नेटवर्क आपका अपना चैनल। अस्सलाम वालेकुम, मैं तुहाडा अपना होस्ट शेख मुजफ्फर हुसैन BN नेटवर्क दे नाल। नाज़रीन, जिस तरह के कहा जाता है कि शौक दा मुल नहीं, अज असी तुहानू यह सब कुछ अखी देखिया आल सुनाने आ। साडे नाल साडे एक दोस्त ने जो कि मंडी बावलदीन बुसाल तो ने गुलाम बाद साहब, ये गुजरात पार्क के सामने अपनी गड्डी लेके आए ने। इन्हें एक ऐसी एक चीज़ गड्डी दी तैयार की अपने शौक दे नाल, गो कि इसनूं असी बलोची कल्चर के हवाले नाल, लेकिन बलोचिस्तान होवे या पंजाब होवे, पूरा पाकिस्तान एक है, ऐसे हवाले नाल साडे दोस्त ने इन्हें बनाई है। असी इधर आए सां गुजरात, असां देखिया, असीं उन्हां नाल गल करने पहचाने तुहाडे तक उन्हां सारी आवाज़ कि उन्हें अपना शौक का मुल कित्थों सीखिया, किस तरह किया, किस तरह तक पहुँचे। जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम सर मैं पहले ट्रक ड्राइवर सा ते ड्राइवरी करदा सा, तो मैं ट्रक नूं 2-3 चीज़ां लाइया। मालिक है यार सही नहीं लगियां, ए नहीं काम ठीक, ते मैं नौकरी छोड़ दी। अल्लाह तो दुआ मंगी, अल्लाह मैंने अपनी बस दे ते मैं अपनी मर्जी नाल तैयार करांगा। अल्लाह पाक मैंने कुछ दिनों बाद बस दे दी, और मैं तैयार की, बड़ी दुनिया वेखी, बस फिर मैं भेज दी। फिर मैं कहा अल्लाह मैंने कार दे, मैं कार नूं भी डेकोरेशन करांगा कि पूरा पाकिस्तान पंजाब साडा वेख के दिल खुश हो जाए, कि एक बारी वेख के ना परेशान हो जान भाई कार है चीज़ की है। इन्होंने मैं ट्रक वाली भी चीज़ा लाइया ने, कोठी के जो बंगलियां के लाटू जो है थीम जो सब कुछ लगे ने, वो भी लाए ने। हुण मैं इतनी तैयार की है ना कि अजे मेरे ज़हन नाल 100 विच 8 आने हुई है, अजे इन मैं इंशाल्लाह 8 आने और करांगा। समझ लो पूरा रुपया नहीं हुई, पूरी रुपया हो गई, फिर दुनिया वेखेगी। हूँ भी वेदिए खलो के पहले अजे 8 आने ते तैयार हो गई, मजीद पूरा रुपया, फिर मजीद दुनिया वेखेगी। मेरा शौक है कि अपनी मैं नहीं है, ये नाल मैं रोटी वे नाश्ता बाद च करदा, पहले मैं अपनी गड्डी साफ करना, डेकोरेशन पूरी करदा, हर चीज़ टाकी मारदा। उस तो बाद मेरा शौक है कि कोई चीज़ हर बंदा कोई भी चीज़ रखे, सोनी रखे, शौक ना रखे, कि कोई वेखने वाला कहे यार किसी चीज़ ना बंदे ने शौक है। हाँ जी नाज़रीन, तो सुनिया गुलाम बाद साहब कह रहे हैं कि ये कंप्लीट नहीं, जो कंप्लीट होएगी फिर बहुत से का अजीब अजूबा बन जाएगा, फिर बहुत सारे लोग देखेंगे। गुलाम बाद साहब तुहाडा हुण तक इस ते एस्टीमेट कितना खर्चा तुहाडा इस ते आ गया? इससे कोई तकरीबन 2.25 लाख आ गया, 90,000 डेके तो कोई 1.5 लाख रुपया डेकोरेशन दे। अच्छा इंशाल्लाह 1 लाख रुपया डेकोरेशन से और लगना है, कम तो कम 1 लाख और लगना है, पूरे 3 लाख चो डेकोरेशन तैयार होएगी। जिस वक्त लोग इस देखते हैं, वेख के तारीफ करते हैं, तो तुहानू की महसूस होता है? सर जी मेरा इतना कि मेरे पैसे पूरे हो जाते हैं। जिस दुनिया वेखो ना, हूँ साइड से बीबियाँ सारियाँ बाजियाँ बूजियाँ बहना दियाँ मेरिया सारियाँ वेख के ना गड्डी ने माशाल्लाह कहदियाँ ने कि मेरे पैसे उस वेले पूरे हो जाते हैं। कोई बंदा वेखो ना कितना रश लग गया, उन्हें वेख रहे हैं ना, कोई हसदा है कि मैं इस बाब एक मैंने मौलवी कहा तू बड़ा अच्छा काम किया। मैं क्या जी वो किमें? उसने कहा जिहड़ा कोई दुनिया नो रुवाएगा वो गुनहगार होएगा, जिहड़ा दुनिया नसाएगा वो बड़ा इतने भी खुश होएगा, अगर भी खुश। हूँ मेरे को कितनी दुनिया वेख के खुश हस रही है, तो मेरा ये सुकून है। मैं रात को बेगम हो के खुश होकर सोना कि कोई बंदा मेरी वजह तो देख के खुश है, हस रहा है, कि मैं किसी तंग नहीं करना चाहता कि मेरी वजह से कोई परेशान हो जाए। जिमें कोई कहता है, कभी कोई कहता है यार पागल है, नालों गुजर तो इतना सामान ला देता 3 लाख रुपया। मैं उसकी सुन के कहना भाई जी मेहरबानी, कि उन पता नहीं है कि जो सियाने बंदे लोग कहते हैं माशाल्लाह खुश हो जाते हैं, तो मैं मेरा दिल उतना भी खुश हो जाता है। मैं हर लाल च खुश हाँ कि बस मेरा दिल है कि हर बंदा जो है ना मेरी चीज़ नूं वेख के ना एक कोई रुक जाए। अब को पूरा मुल्क रुक गया। अच्छा दिन है, अच्छा गड्डी मैं धोती नहीं, साफ नहीं की, जिन मैं पालिश मारदा ना जी यदि हर चीज़ मुँह नज़र आती शक्ल, इतने बैठा मेरे सारी शक्ल नज़र आनगियाँ। इसनूं कहंदे ने लाडली गड्डी, लाडली गड्डी इसनूं कह ली गड्डी जी। मैं सुबह उठदा पहले इहदा हाथ मुँह धोना, फिर अपने हाथ मुँह धोना, पहले इहदा तेल पानी चेक करना, उस तो बाद फिर मैं नाश्ता करना। ये वास्ते मैं डेली का 2 कपड़े नवे लेना, रुमाल जेरे गंदे हो जाते हैं साफ मैं करना। सिर्फ ये मैं बहना या बच्चे मेरे बहते हैं, होर कोई बंदा नहीं बहता, मसलन सिर्फ अपने वास्ते अपने बच्चे वास्ते रखी चीज़। मैं बुकिंग शुकिंग इधर तुसी इसनूं नहीं चलाते। नाज़रीन मेरा कैमरामैन तुहानूं दिखा सकेगा कि हुण तक कितना रश हो गया है गड्डी नूं वेखण वास्ते। ये सानूं थोड़ी देर हुई है, ये तुहानूं पूरा कवर करके दिखाते हैं कि किन्ने लोग इत्थे आ गए हैं।
हाँ जी, तुसी इस गड्डी दे उत्ते टोटल तोड़ा गड्डी किन्ने दी ਲਈ ਸੀ ਤੁਸੀਂ? ਗੱਡੀ ਮੈਂ ਲਈ ਸੀ 11 ਲੱਖ ਦੀ, 9 ਮਾਡਲ ਹੈ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇ ਕੇ ਵਾਪਸ 2 ਲੱਖ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ 'ਚ ਗੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਵਾਰੇ ਦੀ ਲੱਭ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ 3 ਲੱਖ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਲੱਖ ਹੋਰ ਲਾਣਾ 17-18 'ਚ ਪੈ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਪਰ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਰਵਾਹ। ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ, ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਮੇਰੀ ਅਮਨ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਉਹ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ ਦੀ। ਬੈਂਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗੀ ਜਾਣ, ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਬਣ ਜਾਏ। ਗੁਲਾਮ ਬਾਸ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਤਾਂ ਮੁੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਪਾਊਡਰ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਚਰਸ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਫੀਮ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਡਕੈਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਕਿ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਨਾ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਚੀਜ਼ ਸੋਹਣੀ ਬਣਾਵਾਂ। गलत काम के तस्कीन, गलत काम करके तस्कीन हासिल करना लूँ, ये बेहतरीन तस्कीन है। हाँ जी, एक हर बंदा वेख के हंसेगा, जितने लोग हंसनगे उतना मेरे सबाब पहुंचेगा कि मेरी वजह तो लोग हंस रहे हैं। तो ये मैं कहना कि गलत काम ना लो, ये काम ठीक है। हर बंदा कोई भी चीज़ रखे, शौक ना रखे। मेरा जो है कि दुनिया ने कहने का पैगाम है कि सारे भाई इस चीज़ को शौक ना रखन, कि गलत शौक छड़ दें, चरस टिकेटियाँ लटर पटर, अपना कोई भी चीज़ है अपना अपनी तैयारी रखे, जुत्ती कपड़े अच्छे पा ले, गड्डी है, मोटरसाइकिल है, जो किसी को चीज़ है उन शौक ना रखा, क्या चीज़ को कदर होती है। पाकिस्तानी अवाम बेशक बाकमाल अवाम है, बहुत एक काबल लोग इतने वसते ने। तुसी इसका देख रहे हो, इन्हों का गुलाम बास ने जो चीज़ तैयार की है तो नज़र आ रही है, मेरे कैमरामैन भी दिखा रहे हैं तो बेशक इस गल कोई शक नहीं। अगर फन का कोई तस्कीन की जाए, शौक किया जाए, जो कि एक गंदे शौक बनाए जा रहे हैं, उस तो हट जाया जाए, चरसा शराबा तो हट के अगर ऐसे ना अच्छा काम जो फन च तस्कीन पैदा की जाए तो यह बहुत बेहतर है। गुलाम बास साहब, तुम मजीद कुछ कहना चाहते हो जो दूसरे लोग भी अपने इस तरह के शौक बनान? भाजी मैं ही कहना, जेरे गलत सोच है, नशे बचे अजकल लग गए ने, क्लब बन गए ने, शीशा पाउडर पींदे ने बच्चे बुच्चे। ये बात जेरे बैग अपनी बैग नूं फिट कर लें, जिहदे कोल गड्डी है, कोई भी चीज़ है, अपनी पोजीशन ठीक है। चलो गड्डी की डेकोरेशन नहीं कर सकते, अपनी डेकोरेशन कर लें, नशे मशे ना करन, अल्लाह पाक वो अपने एटम मैरो की डेकोरेशन बन जाएगी। नशा करनगे तो वो बंदे का तुहानूं पता फिर वो जेल सारा कुछ बंदे की हालत खराब हो जाती। मैं चाहता कि अपने उत्ते पैसे लान, जेह्ड़े नशे दे लांदे ने, गलत काम दे लांदे ने, अपने उत्ते लान, अपना शौक रखन। जो तस्कीन भी करनी है वो अच्छाई दी होवे, फन दी होवे, और उस इज्जत भी है, वकार भी है। तुसा चीज़ तैयार की है, बड़ी खुशी हुई है सानू देख के। असी इंशाल्लाह और भी कुछ लोगों की राय लैन की कोशिश करने हैं जी। मेहरबानी, शुक्रिया। साडे नाल और भी दोस्त ने जो कि जो तैयार की है गुलाम बास साहब ने, उसनूं देखने वास्ते बहुत सारे लोग इश्तियाक नाल आए ने, मुहब्बत नाल आए ने। साडे दोस्त ने, असीं इन्हां कोलों भी पुछने तुसीं ये देखिए जी कार तैयार की है ना, तुसीं इस बारे की कहंदे हो? बहुत अच्छी माशाल्लाह, बड़ी तैयार अच्छी, बड़ी पसंद आई है, बहुत अच्छी तैयार की गई है। दिल में लगी, मैं भी ड्राइवर हाँ लेकिन मैंने देना अच्छी लगी है, मैं भी लाइक किया है। यानी कि तुसीं कह सकते हो कि शौक का मुल नहीं? हाँ जी, गल कोई गल नहीं, बाकी शौक का कोई मुल नहीं है। जो गलत शौक किए जाते हैं, ऐसे लोग नशे करते हैं, शराबा पींदे ने, अपने आप को तस्कीन तो गलत नशे नाल हासिल करते हैं, लेकिन यह जो तस्कीन है तुसीं समझदे हो कि बेहतर है? ये बेहतरीन है, अपना शौक का कोई मुल नहीं है। यानी कि फन भी है, तस्कीन भी है, मज़ा भी है। अपना अपना बड़ा बड़ा शकीन मजाज अपने जो शौक ने तैयार की है, अपना अच्छा जो ना अपना जो किया जे अपने शौक के नाल अपने अच्छी जो ना अपनी डेकोरेशन की गड्डी अपनी। यानी कि इस वकार है, इज्जत है, सब कुछ है, लेकिन ये जो नुकसान नहीं। पहले समझा चाड़ो ਤੁਹਾਡਾ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੇ ਨਾਲ